अगर आप सैमसंग में बजट स्मार्टफोन देख रहे हैं जिसका बैटरी लाइफ अच्छा हो, डिस्प्ले अच्छा हो, प्राइस में 11,000 के अराउंड ये आप लोगों को मिल जाएगा। तो इस वीडियोज़ में मैं आप लोगों को इसका कैमरा और इसका साउंड क्वालिटी और इसका फिंगरप्रिंट लॉक, फेस लॉक टेस्टिंग करके दिखाया। वीडियो बहुत छोटा है, ज़्यादा लंबा नहीं है। अगर आप लोगों को ये फ़ोन अच्छा लगता है तो वीडियो को आप कंप्लीट देख लेना, और अगर आपको ये फ़ोन बाय करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप इसे बाय कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ मैंने आप लोगों को वीडियोज़ में कंप्लीट टेस्टिंग करके दिखा दिया है। अगर अच्छा लगा वीडियो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर देना। तो मैं मिलूँगा अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।